नाम से स्टार्ट। हाँ। अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर अब्दुल फातम। इस वक्त मेरे हाथ में जो मौजूद है एक पैरट है। इसका इशू ये हुआ था कि मतलब इसको हमने चेकअप किया तो इसके अंदर ना डाइट प्लान का इशू था। डाइट प्लान का इशू इस तरह से होता है, कुछ बर्ड ऐसे होते हैं जो अर्ली यंग एज में होते हैं, कुछ यंग बर्ड होते हैं, कुछ अडल्ट होते हैं। सब के अंदर फैट का, सीपी का, एनर्जी का, इन चीज़ों का फ़र्क होता है। आप अपने पेरेंट्स को जो भी फूड देते हैं उसके हिसाब से उसका डाइट प्लान एडजस्ट किया जाता है। अगर आप एडल्ट वाली जो खुराक है वो यंग बर्ड को देंगे तो उसके अंदर फैट ज़्यादा होती है, एनर्जी लेवल ज़्यादा होता है, उसकी वजह से इनकी ग्रोथ रिटार्डेड हो जाती है या फिर इनके अंदर खराब जो है इन्फेक्शन हो जाती है, पोटा जो है वो रुक जाता है। तो आपको चाहिए कि एक अच्छे बर्ड लवर होने के नाते आप अपने बर्ड को वो खुराक दें जो उसकी एज के हिसाब से सूट करती हो।